Namaskar, my name is Partho Mitra and you are watching Indic Overlander. Hi. आज हम जा रहे हैं एक छोटा सा ट्रिप करने के लिए. इट्स एन ओवरनाइट ट्रिप. वी आर गोइंग टू सुंदरबन. वी विल बी स्टेइंग एट सोनार बांग्ला इन सुंदरबन. और व्हीकल विल गो टिल गोदखाली. Then we have to keep the vehicle there, and we have to cross the river with a ferry or a small boat, and we will go to our destination, which is Hotel Sonar Bangla. We have to take another e-rickshaw for a couple of kilometers after crossing the river. So, हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए कि हमारा जर्नी along with all of us. Thank you and keep supporting us. Thank you once again. Have a wonderful day. We are crossing the PG hospital and we will get into Maa Bridge. Flyover. Maa flyover, not bridge. Yes, you are right, madam. अभी हम चढ़ेंगे. देखो सामने दिख रहा है माँ फ्लाईओवर, द प्राइड ऑफ कलकत्ता. इट्स अ 7.1 किलोमीटर लॉन्ग फ्लाईओवर स्टार्टिंग फ्रॉम पीजी हॉस्पिटल एंड इट विल गो टिल सोनार बांग्ला. Crossing ITC Royal, it will meet. Which road is that? Is Bisso Bangla Road. This left goes to towards Shialda. Park Street Theatre Road and then Shialda. Straight down is Park Circus 5-point crossing. That white car is going straight down. We will take the left one. This will take us to Bisso Bangla Saroni. Or Eastern Metropolitan Bypass, which was known earlier. It is definitely a time saver for people traveling from PG or southern part of Calcutta and wants to travel to Salt Lake, New Town or farther north. It is definitely a boon for them. This ramp is going towards Gariahat, so we'll go mid eastern bypass somewhere after Science City, and then you can go straight to Ruby and farther to Goria. So this is for avoiding this 5-point or 6-point crossing, whatever it is, at Park Circus. Park Circus connector or the Paroma connector rather, not Park Circus, Paroma connector. ITC Sonar is on my left side. And also
Marriott. On the left, tall building is Marriott. चलो हम आके मिल चुके ईस्टर्न बाईपास जो कि फिलहाल नोन एज बिस्सो बांग्ला सरोनी आ गए और यहाँ से आगे से हम न्यू टाउन होके निकलेंगे सो यू विल टेक ए लेफ्ट देयर इज ए फ्लाईओवर वी विल टेक दैट फ्लाईओवर फॉर एंटरिंग इनटू new town that goes via Nicco Park. The straight one will go to Ultadanga and then connect to Kaji Nojrul Islam Saroni or VIP Road, which will take to airport. And we have taken the flyover to go to new town. In the coming years, Calcutta will be very well connected by metro, including the first under the river metro in the country, which is from Howrah to Babugat, where metro is running under river Ganges. Ganga ka niche se metro chadke Howrah se Calcutta aa jaiye. First time in the country. Now we will be entering New Town. This is the flyover connecting Salt Lake to New Town. Most of the roads in Calcutta speed limits are controlled. Mostly 50, and there are places where speed limit is even 40 or 35. There are roads. So in this road it is 50, so we cannot increase the speed. We have to go maintaining the speed, otherwise chalan aa jayega. जिनको एयरपोर्ट जाना है उन्हें लेफ्ट टर्न लेना है जो सिटी सेंटर 2 होके वीआईपी रोड होके एयरपोर्ट जाएगा क्योंकि हम एयरपोर्ट नहीं जाएंगे तो हम ये अलग रोड ले रहे हैं जो एयरपोर्ट के पीछे से हमें ले जाएगा और वो रोड जाके सीधा टाकी रोड में मिलेगा आफ्टर बेलेघाटा. It's a kind of bypass road, you can say. अभी हम खड़े हैं ट्रेन लाइन के पास. ये बारासात बशीरहाट का ट्रेन लाइन है. अभी कोई ट्रेन जाएगा, देखते हैं कौन सा ट्रेन चलते हैं अभी. ये देखो ट्रेन जा रहा है. अभी ये ट्रेन बशीरहाट से बारासात तक जा रहा है. अभी हमारे कैमरे में 32% की बैटरी बची हुई है. और भी ट्रेन आएगा क्या? नहीं, खुल गया फाटक, खुल गया. अभी बाइक वाले सब पगला जाएंगे और इधर उधर से आएंगे.
कार्तिकपुर, ये जगह जहाँ पे मैंने अपना बचपन बिताया, अपना स्कूलिंग किया, 10th तक यहाँ पे पढ़ा मैंने इस गांव में, गांव के स्कूल से, बंगाली मीडियम स्कूल था वो, जहाँ से मैंने अपना स्कूलिंग किया। कार्तिकपुर स्कूल थोड़ा आ गया, यही गांव है, लेकिन चेहरा बदल चुका है। पहले यहाँ चारों तरफ हरियाली हरियाली होते थे, रास्ते के दो साइड में बड़े बड़े पेड़ हुआ करता था। अभी वो सब डेवलपमेंट के चक्कर पे सबकी मौतें हो चुका है। 100-100 साल पुरानी पेड़ हुआ करता था। ये अपना दुर्गा मंडप था राइट साइड में, ये खेलने का जगह था, फुटबॉल ग्राउंड। हाँ देखो देखो मैडम, देखो ये मेरा बचपन की गांव। अभी लेफ्ट साइड में मेरा स्कूल आएगा, लेकिन शायद ही आपको दिखाई देगा, क्योंकि वो ये है लेफ्ट साइड में गया स्कूल, और राइट साइड में पिंक कलर में पेंट हो गया। राइट साइड में ये देगाउंगा थाना, लग रहा है कि पिंक स्कूल। जब हम स्कूल में पढ़ते थे, इसका नाम है कार्तिकपुर देगाउंगा आदर्श विद्यापीठ, तो उस टाइम पे वो क्लास 10 तक था। तो हमने स्कूलिंग कंप्लीट किया 1978 पे, तो उस टाइम वी वेयर द फर्स्ट बैच ऑफ 10+2 और maybe second batch of 10+2, I don't remember exactly, whatever it is, but school pe 11-12 nahi tha, to hume Kolkata jaake college mein padhna pada. I went back to my parents' place at Alam Bazaar, that is in near Baranagar. Wahan pe humne apna college kiya hai, प्लस टू प्लस ग्रेजुएशन फ्रॉम देयर। अभी हम आ रहे हैं धन्नो कुड़िया। ये सामने जो गेट दिख रहा है बड़ा सा, ये है धन्नो कुड़िया राजबाड़ी का एंट्रेंस गेट। अभी यहाँ से और 15 मिनट में हम पहुंच जाएंगे आज के फर्स्ट पिट स्टॉप। चलो अभी हम निकल पड़े हैं फर्स्ट पिट स्टॉप मेरा ससुराल से, और गाड़ी में माता श्री बैठे हुए पीछे सीट में, और ये देखो माता श्री बैठा हुआ है, हाथ हिलाओ। और पीछे दूसरा गाड़ी में साले साहब के गाड़ी में पिताजी बैठे हुए हैं, और आगे दोनों मेरी मिसेस की बहनें दूसरे गाड़ी में हैं। सालियां बोलो। हाँ अभी सामने की गाड़ी जो है दिख रहा है ब्लू कलर का वैगनर, उसमें मेरी दो सालियां हैं, एक छोटी एक बड़ी। और पीछे साले साहब की गाड़ी दिख नहीं रहा है, वो भी बलेनो है लेकिन दिख नहीं रहा है फिलहाल मुझे। तो हम चल दिए हैं सुंदरबन की ओर, और यहाँ से हम जाके मालंचो में मीट करेंगे, फिर हम बासंती हाईवे पकड़ के जाएंगे। I think we are asking us to go ahead. Oh, ऐसा क्या? ऐसा क्या? अभी गई पीछों ने। ये हमारा स्टेशन, हाँ ये हम चापापुर स्टेशन पे जाओ मम्मी। ये तो आगे देखो
See the beauty of rural Bengal. It's green everywhere. The roads are also improved, undoubtedly. This used to be a mud road a couple of years back. But now, about a decade. But now it is completely a tar road and well maintained by PWD. This is the this same train station line, and nearby station is Chapapukur. ये है गांव के छोटी सी सड़क जो दोनों तरफ खेती है, खेती के बीच में से जा रहा है, पानी भी है। हाँ पानी है, ये पानी जो दिख रहा है वो सारे फिशरीज, छोटा फिशरीज है जहाँ पे वो मछली की चास करते रहते हैं, भेड़ी बोलते हैं यहाँ पे। देखो कितना सुंदर लग रहा है। वेरी वेल मेंटेन रोड। दूर में वो देखो कितने सारे लंबा लंबा पेड़ दिख रहे हैं ऑन द राइट साइड। काफी सारा बाबुल के पेड़ दिख रहे हैं मुझे रास्ते के साइड में। खजूर, हाँ खजूर। This is Basanti Highway and the road is really good. When I came here 2019 last time, this road was neither that wide, this much wide, nor this good. But now the road is really good. You can maintain a steady speed of say 80. कितना अच्छा रास्ता है। देखो गाय, देखो कैसे जंप मार के गया। देखो सामने तो मिराज दिख रहा है, अभी दिखाई दिया था मुझे। होपफुली कैमरा में आया होगा, पता नहीं आया कि नहीं। অনেকগুলো বাম্পার একসাথে রাখা আছে, ছোট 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 বাম্পার, উঁচু না কিন্তু একসাথে অনেকগুলো। এই দেখো নিয়ম আছে, এরকম বাম্পার থাকলে একটা কি একটা নিয়ম আছে, আমি একবার পড়েছিলাম কোথাও। আজকে আর একবার সার্চ মেরে দেখবো। গোদখালি ইজ 24 কিলোমিটার, Basanti is 14, Sonakhali 12, Jharkhali 40. So we will go to Godkhali. So I have to drive 24 kilometers more. It's about an hour. About, yeah, could be. It should not be actually. Yeah, it is showing so. Achha. Expected arrival time, 12 o'clock. What is the time now? 11. Huh. 60 kilometer per hour speed. रास्ता तो अच्छा है।
लेकिन पूरे रास्ते में हम लोग को चाय पीने के लिए कोई जगह नहीं। राणा बोला एक दिखाई दिया था तो हम रुका, तुम तो रुके नहीं। मैंने बोला तू मेरे पीछे रुकेगा और मुझे फोन नहीं करेगा तो मुझे कैसे दिखाई देगा पीछे तू रुका है। We stopped here somewhere 24 kilometers before Godkhali to have some tea. So all three cars stopped. Now we finished our tea and we'll start the journey again. Can you remove your sunglasses? Thank you. Chalo, let's start. Jai Kara Lagalo. Har Har Mahadev. Har Har Mahadev. हम लोग अभी पहुंचने वाले हैं। नाउ कौन सा गाड़ी है? सबसे आगे मांटी का गाड़ी है ये। हाँ, और पीछे है ये है होगल ब्रिज। अरे मुझे बोलो ना, राणा लोग पीछे हैं। हाँ, ये है होगल ब्रिज जिसके ऊपर हम चढ़ रहे हैं। अभी नीचे से नदी जा रहा है, कौन सा नदी हमें तो पता नहीं है, लेकिन ब्रिज का नाम है होगल ब्रिज। कल्याण कार पार्किंग में जाना है कल्याण, और 1 किलोमीटर में हम पहुंचने वाला है गौतखाली, जहां से हम रिवर क्रॉस करेंगे बोट में और फिर वहां से एक ऑटो रिक्शा में जाएंगे होटल। यहाँ पे अखिला राय भी लिखा हुआ है, एक पे तो होगा अखिला राय। हम पहुंच गए हैं गौतखाली, अभी हमें खोजना पड़ेगा कि वेयर इज द पार्किंग, कल्याण पार्किंग, जहाँ पे वी विल कीप आवर व्हीकल। हम पहुंच गए सुंदरबन टाइगर रिजर्व। अब जा रहे हैं फेरी घाट, यहाँ से फेरी लेके वी विल क्रॉस द रिवर एंड देन फ्रॉम अदर साइड वी विल हैव टू टेक ए बोट। No, sorry, not boat. We have to take a auto rickshaw to go to our hotel, which is Sonar Bangla. Matla. This is our room at Sonar Bangla. You can see what a big room. Oh.
with a sofa, center table, separate dressing table. You can also see outside view from here. This is the outside view from my room.